कराची तक खैबर पाकिस्तान की शहरात पर दिलकश डिजाइनों और जीते जागते रंगों से सजी ट्रक आर्ट की एक खूबसूरत दुनिया मुतहर्रिक दिखाई देती है। ये आर्ट आज सरहदों से मावरा दुनिया भर में अपनी शनाख्त बना रहा है। पाकिस्तान की ट्रक आर्ट की एग्जीबिशन है चाइना में, आप देख रहे हैं कि कितना यूनिक और अनोखा इन्होंने काम किया है। यहाँ पे पूरा का पूरा ट्रक बना दिया है और सारे जो डिफरेंट व्हीकल्स हैं, साइकिल है, उसको बनाया। और एक बड़ी अच्छी चीज़ है, वो सबसे पहली दफ़ा हुई है ट्रक आर्ट की, वो डिजिटल इसकी जो डिस्प्ले है उस कमरे में, वो एक यूनिक चीज़ कर दी है उन्होंने। Oh, this exhibition is the first Pakistani truck art exhibition in China, and we have showcased the beautiful artwork that made by the most famous truck artist Phool Patti. फूल पत्ती एक ऑर्गेनाइजेशन है पाकिस्तान में, चाइना फर्स्ट टाइम हम आए हैं। पूरी दुनिया में तकरीबन दुनिया के 35 मुल्कों में जाके हम अपने मुल्क को रिप्रेजेंट कर चुके। हमें यहाँ चाइना में एक आर्ट काउंसिल ने बुलाया काम के लिए, तो यहाँ पर काम करके बहुत मज़ा आया। बहुत सारे चाइनीज़ बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर रहे हैं ना इस काम को। 3 महीने तक ये एग्जीबिशन उधर रहेगी और चाइना के लोग इसको एंजॉय करेंगे। अभी तक जो हमारा फीडबैक है लोगों की तरफ से बड़ा पॉजिटिव है और इस कलर्स को बड़ा एंजॉय करें लोग। यहाँ आके एक बहुत ही एक अमेजिंग एक्सपीरियंस, और ये लोग किस तरह हमारे काम को देखते हैं और इन्होंने किस तरह हमें इज़्ज़त दी, किस तरह रिस्पेक्ट हमारे काम को दिया, तो वो काफ़ी अच्छा लगा। I'm very interested in the Pakistani art, especially the truck art. Actually, I write a book about the Pakistani truck art. पाकिस्तान की सड़कों से लेकर चीन की आर्ट गैलरियों तक पाकिस्तानी ट्रक आर्ट दिल मोह लेने और मुतासिर करने का सिलसिला जारी रखे हुए है। जुबैर बशीर, रेडियो पाकिस्तान, वर्ल्ड सर्विस, बीजिंग, चाइना।